इवन प्लस ओड। सो इवन प्लस ओड क्या मिलते, क्या देगा हमें, एक ओड नंबर देगा, और ओड नंबर तो कभी भी टू से डिविजिबल हो ही नहीं सकता, ठीक है। तो इसका मतलब ये नंबर किससे डिविजिबल होगा, हेलो स्टूडेंट्स, टुडे वी विल डिस्कस टू क्वेश्चंस फ्रॉम यूपीएससी सीसेट 2024, ओके, और देखेंगे कि किस तरह से आप इन क्वेश्चंस को इजीली सॉल्व कर सकते थे। सो फर्स्ट क्वेश्चन इज, दैट इज क्वेश्चन नंबर 15 फ्रॉम योर पेपर, विच सेज यू हैव टू फाइंड दैट दिस नंबर इज डिविजिबल बाय विच ऑफ द फॉलोइंग नंबर्स, ओके। सो इस नंबर को लेते हैं, देखते हैं कि क्या है ये। सो सॉल्यूशन इज, यू कैन सी अ नंबर इज 222 to the power 333 plus 333 to the power 222. Yes? So now you can say, you can write this 222 as what? 111 into 2. Yes? So that can be written as like this, power 33 plus this is 111 into 3 to the power 222. Yes? Now you can apply the formula of your exponents, that is a into b whole to the power n is what? That is a power n into b power n. So this thing is equal to what? This thing is equal to 111 to the power 333 into 2 to the power 333. Yes? Plus, that is what? That is 111 to the power 222 into 3 to the power 222. Okay, that is our question. Yes? So now, sir, you can take what? You can take 11 power 222 common. Yes? So you can say, if you take 111 to the power 222 common, so you left with what? You can say that is 111 to the power 111. Yes? Into 2 to the power 333. Okay? Plus. That is what? That is 3 power 222. You can clearly observe that is what? That is some integer. Yes or no? That is some natural number. Okay? So this is some natural number. So you can say, you can write this thing as 111 to the power 111 to the power 221 into some natural number. Some natural number. Yes? Into natural number. Clear hai yahan tak? Theek hai? Ab dhyan karenge, agar natural number, agar isse multiply karenge, fir se ek natural number aayega. तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा 111 इंटू सम नेचुरल नंबर, मैं उस नेचुरल नंबर को n लिख रहा हूं, ठीक है, दैट इज n। सो आप देखेंगे कि जो नंबर ये था, ये कैसे लिख दिया, 111 इंटू n टाइप। सो इसका मतलब ये नंबर किससे डिविजिबल है, ये नंबर इससे डिविजिबल है, ठीक है। और ये कौन है, ये लिखा है 3 इंटू 37, यस और नो? 3 इंटू 37, 37 इंटू 3 इज व्हाट, 111, 7 3 are 21, 1 3 3 are 9 plus 2 that is 111, yes. So you can say that is into n now. So clearly main keh sakta hu ki ye jo number hai ye kis se divisible hai, 3 se bhi divisible hai aur 37 se bhi divisible hai, theek hai. To iska matlab sir ye to hoga nahi, 3 se divisible nahi hoga kya, ye galat ho gaya, ye bhi galat ho gaya, theek hai. Next dekhte hain, next ab check karna hai ki ye number 2 se divisible hai ya nahi, theek hai. Ab dekhiyega dhyan se. ओके, अब क्या है सर, दैट नंबर इज व्हाट, दैट नंबर इज इवन नंबर, और इवन की पावर कुछ भी करेंगे तो क्या आएगा, एक इवन नंबर आएगा, इवन नंबर इनटू इवन नंबर इनटू इवन नंबर इज व्हाट, समथिंग इवन नंबर। सो ये नंबर तो इवन नंबर है, ठीक है। और दूसरा क्या है आपके पास, कुछ ओड नंबर टू द पावर समथिंग, यस, और यहां पे 2 का कोई फैक्टर ही नहीं है, तो ये कैसा है, ये आपका एक ओड नंबर आएगा, यस और नो? और मैं जानता हूं इवन प्लस ओड, ये कैसा हो गया, इवन प्लस ओड। सो इवन प्लस ओड क्या मिलते, क्या देगा हमें, एक ओड नंबर देगा, और ओड नंबर तो कभी भी 2 से डिविजिबल हो ही नहीं सकता, ठीक है। तो इसका मतलब ये नंबर किससे डिविजिबल होगा, 3 और 37 से, पर 2 से नहीं होगा। इसका मतलब फाइनल आंसर इज व्हाट, 3 एंड 37, बट दैट इज नॉट डिविजिबल बाय 2। सो फाइनल आंसर इज बी, क्लियर। इसमें आपको डेफिनेशंस का थोड़ा सा पता होता है, और ये पता होता कि प्रॉपर्टीज क्या है, इवन प्लस ओड और ओड प्लस इवन, इवन प्लस इवन, तो आप क्वेश्चन कर लेंगे, ठीक है। दिस इज द क्वेश्चन नंबर 15 फ्रॉम योर पेपर।
Second question is, that is the 17th question from the UPSC CSAT 2024. Question says, what is the rightmost digit preceding the zeros in the value of 30 power 30? Okay. So, check karte hain. That is what 30 power 30. So, you can write 30 power 30 as 3 into 10 power 30. So, you can say this is 3 power 30 into 10 power 30. Theek hai? तो 10 पावर 30 तो क्या देगा, 10 जीरोस दे, 30 जीरोस देगा एंड में, जो भी आप नंबर लिखेंगे उसके एंड में क्या देगा, 30 जीरो देगा, ठीक है। अब उससे पहले का जो नंबर होगा 000, कितनी जीरो आ जाएंगी, इस तरह से 30 जीरो आ जाएंगी, यस। और यहां पे आपका कोई नंबर शुरू होगा, किसकी वजह से वो नंबर शुरू होगा, 3 पावर 30 की वजह से। अब मेरे को क्या बताना है, ये नंबर बताना है, पहला नंबर, ठीक है। तो ये कैसे पता चलेगा, ये सर इसकी यूनिट डिजिट होगी, दैट नंबर इज व्हाट, यूनिट डिजिट ऑफ दिस, यस और नो, इसकी यूनिट डिजिट होगी। अब 3 पावर 30 की यूनिट डिजिट कैसे निकाले, 3 पावर 30 साइक्लिसिटी रूल लग जाएगा, है ना, दैट इज व्हाट, 3 पावर 30, 3 पावर 1 कितना, 3 यूनिट डिजिट, ठीक है। 3 पावर 2 करेंगे तो 9, तो यूनिट डिजिट 9, 3 पावर 3 करेंगे तो 27, यूनिट डिजिट 7, 3 पावर 4 करेंगे तो कितना, 3 पावर 4 करेंगे तो 81, सो यूनिट डिजिट इज 1, है ना। सो साइक्लिसिटी कितनी है, 4 है, ठीक है, कि हर 4 के बाद अपने आप को रिपीट करेगा, फिर से 3 आएगा, 9 आएगा, 7 आएगा, 1 आएगा, सो 3 पावर 30, इसको मैं कैसे लिख सकता हूं, 3 पावर 28 इनटू 3 पावर 2, तो यहां तक यूनिट डिजिट क्या आएगी, क्योंकि 28 कौन है, 4 का मल्टीपल, इसको ऐसे लिख सकता हूं ना, 3 पावर 4, 3 पावर 4, 3 पावर 4, कितने टाइम्स, 7 टाइम्स इनटू 3 स्क्वायर, तो इसकी यूनिट डिजिट तो कितना, 1, और इसकी यूनिट डिजिट 9, तो मल्टीप्लाई करने पे यूनिट डिजिट कितना, 9, तो फाइनल आंसर क्या आ जाएगा मेरे पास, कि जो यूनिट डिजिट होगी, और यू कैन से राइट मोस्ट डिजिट प्रीसीडिंग द जीरोस, वो क्या होगा मेरे पास, 9 होगा, ओके। सो दैट इज द आंसर फॉर योर 17th क्वेश्चन, गॉट इट। सो दिस इज इनफ फॉर दिस वीडियो, इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल डिस्कस मोर क्वेश्चंस फ्रॉम योर प्रीवियस ईयर पेपर्स, ओके, थैंक यू देन।